वाओ, इसकी प्लेट में तो इतनी सारी चॉकलेट वाली फिश है। चलो एक काम करती हूँ, अपनी प्लेट से इसकी प्लेट को एक्सचेंज कर देती हूँ। चलो आवाज आओ, रॉक पेपर सीजर। अरे वाह, मैं जीत गई। वाओ, कितनी ज्यादा अच्छी फिश है। चलो जल्दी से इसको टेस्ट करके देखती हूँ। यम यम यम, ये तो काफी ज्यादा अच्छी है यार। काश ये चीजें मेरे को रोज रोज खाने के लिए मिलती रहा करे, मेरा तो मजे आ जाएगा। अरे पंकज, तुम चेक करो ना तुम्हारे मिस्ट्री बॉक्स के अंदर क्या है। अरे हाँ, अभी चेक करता हूँ। लगता है इसके अंदर तो काफी शानदार चीज है, लेकिन उसको देखने से पहले गाइस, एक पापा ही होते हैं जो इतनी कड़ी धूप में भी मेहनत करके आप लोगों के लिए खाने के लिए लेके आते हैं। तो अपने पापा के लिए इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और घमंडी लोग इस वीडियो से दूर ही रहना। अरे यार, इसके अंदर तो ये फ्रूट है। चलो कोई नहीं, मैं इनको खा लेता हूँ। वाओ, कितने ज्यादा अच्छे यार, मजा ही आ गया।